साथ दे। ये सिक्का रख और तुका जो मांग रहे है ना वो मांग। अरे फुलवा, ये हमका नहीं चाहिए, तू मांग, तेरी मांग जरूरी है क्योंकि वो जीजा और जीजा के लिए है। तू मांग फुलवा, ले। नहीं चुन्नी, हम जो कह रहे हैं वो चुपचाप कर, हम दूसरे सिक्के का इंतजाम कर लेंगे। अभी तो जल्दी से आग बंद कर और तुका खाना वाना जो भी चाहिए वो मांग। हमको लड्डू, पेड़े, मिठाइयाँ, हलवा, राशन की दुकान, कुल्फी का एक डब्बा और गोला और वो फुला की चुनरी, ये सब चाहिए। अरे आग में खोलना अब क्यों? अरे चुन्नी, अगर तू आग खोलेगी ना तो तेरी इच्छा पूरी नहीं होगी, क्योंकि सिक्का है ना कुएं के बाहर चला गया है। तो हिलना मत यहाँ से, हम अभी लेकर रखे हैं। हाँ, आग भी मत खोलना, हिलना मत यहाँ से, हम अभी आते हैं। अब गुस्सा मत करिए, और होली के दिन रंग लगाना तो सब होता है। होली के दिन ही रंगोगे तो फिर कब रंगोगे? हाँ, क्या हुआ? तुम कौन हो? अच्छा सवाल है, फुलवा से ही पूछ रहे हो कि कौन हो तुम? अरे हमरा ही नाम फुलवा। तुम फुलवा हो? हाँ, गांव में अकेले हैं, नीम के पेड़ का इकलौता फूल फुलवा। क्या हुआ? अच्छा, आप समझे, आप अपनी पिचकारी से हम पर रंग डालना चाहते ना, बदला लेना चाहते हैं क्योंकि हमने आपको रंगा था। लेकिन बता, आपकी जो पिचकारी है ना बिल्कुल दिवाली के बंदूक के जैसी लगती है, और हमने तो गलती से रंग डाला था ना। आप डाल दीजिए हम पर रंग, हम आज के दिन बुरा नहीं मानेंगे। रंग डालिए ना, लगता है आपकी पिचकारी खराब हो गई है। और अभी आपको तो हमारा नाम भी पता है। अरे सुनिए ना, अब रंग तो है नहीं हमारे पास।
बोला क्या फुलवा? सब पगलेट हमरे पहले पड़ते। पिताजी, काटा निकलने ही वाला है, हमेशा के लिए। अरे वो आपका जो एक मिनट, आपको फोन करते हैं। सुला दिए फुलवा को मौत की नींद। कमाल है शंकर भैया। अरे तुमने किया और हमको पता भी ना चला। एक मिनट, हम ये खुशखबर पिताजी को सुनाते हैं। सुलाना तो चुका है, का सोचकर बच्ची की जान लेने बुलाए थे हमें। दो चार बड़े तो हम ऐसे ही गिरा सकते हैं, बच्ची की जान शंकर कभी नहीं लेगा। देखो शंकर, ये जो बंदूक तुम हम पर ताने हुए हो ना, ये हमारे पिताजी की मेहरबानी है, हमारे पिताजी की बदौलत है। हाँ, भूल गए हमारे पिताजी का एहसान? अगर भूल गए होते तो होली के दिन यहाँ ना होते। लेकिन बच्चे की जान दुनिया में किसी के कहने पे हम नहीं लेंगे। और तुम्हारे पिताजी भी इसी दुनिया में रहते हैं। काम तो होगा शंकर भैया, तुम नहीं तो हम ही सही।